अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। जिस दोस्त भाई ने मेरा कल वाला व्लॉग नहीं देखा वो जाकर पहले व्लॉग देखे। मैंने अपने सेटअप का मुकम्मल जो है ना शौक करवाया होगा। तरफ जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करके जितनी भी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँच सके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आज की वीडियो जो है ना सॉफ्ट फूड के ऊपर है। आज हम अपने बर्ड को सॉफ्ट फूड डालेंगे जिसमें है गाजर है, चुकंदर है, पुदीना है, खीरा है और लौकी है। चलते हैं अपने सेटअप की तरफ, अपने जानवरों का सॉफ्ट फूड जो है ना सर्व करते हैं। आज मैंने बर्तन रख दिए हैं सारे। अब सॉफ्ट फूड जो है ना सर्व करते हैं। सॉफ्ट फूड मैंने सर्व कर दिया सबको। ये देखें कैसे सब मज़े से खा रहे हैं।
यकीनन आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके जितनी भी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। आज की वीडियो आपको कैसी लगी है आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।